सो गाइज़ फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम बैक टू माय चैनल स्मार्टफोन जीएसएम। तो गाइज़ जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे आगे Redmi Note 8 है। तो गाइज़ इसका मैं आज रिंगर रिप्लेस करने वाला हूँ। बहुत ही इजी प्रोसेस बताऊँगा आप जिससे आप अपना रिंगर रिप्लेस कर सकते हैं। सो गाइज़ देख सकते हैं आप यहाँ पे मैं Redmi Note 8 को रख दिया हूँ हीट के लिए। तो गाइज़ 70 to 80 डिग्री में हीट कर ले फ़ोन को अप टू 4 to 5 मिनट्स। आफ्टर दैट यू हैव टू रिमूव द बैक कवर। तो गाइस यहाँ इसका बैक कवर जो है तो बहुत ही ज़्यादा पतला है। तो गाइस मैं यहाँ SRT6 यूज़ कर रहा हूँ। आप एक्सरे पेपर भी यूज़ कर सकते हो। यू कैन यूज़ एक्सरे पेपर ऑल्सो फॉर रिमूविंग बैक कवर। रिमूव द बैक कवर। बैक कवर रिमूव कर लीजिए। रिमूव करने के बाद फिंगरप्रिंट सेंसर के पत्ते को खोल दीजिए। रिमूव द फिंगरप्रिंट सेंसर फ्लैक्स। एज यू कैन सी बैक कवर इज फुल्ली आउट। आप जैसा कि देख रहे हैं बैक कवर खुल चुका है। अब यहाँ पे 7 नट है, 7 नट स्क्रूज को खोल दीजिए, सारे स्क्रू को खोल दीजिए। ओपन द 7th स्क्रू। So guys, here you can see the ringer box and I am going to remove it. See from where I am removing it. कहाँ से मैं रिमूव कर रहा हूँ इसे का ध्यान दीजिएगा। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ से आप इजीली रिप्लेस कर सकते हैं, बट मैं आपको इसको रिपेयर करने का तरीका बता रहा हूँ। तो गाइस रिपेयर करने का तरीका ये है, तो आपको एक कॉटन लेना है, यूज़ कॉटन एंड आइसर प्रोफाइल लेना है, या फिर आप इसकी जगह यूज़ कर सकते हो पेट्रोल। एंड गाइस पे बता दूँ, ये जो यहाँ पे जो जाली है, जाली को रिमूव करके भी देख लें एक बार, क्योंकि इससे क्या ना ये जाली पे कुछ डस्ट आ जाता है। तो डस्ट आ जाने की वजह से यहाँ पे ये रिंगर बॉक्स बटना शुरू हो जाता है। तो गाइस इस जाली को अच्छी तरीके से क्लीन कर लें। उसके बाद इस चीज़ को ट्राई करके देखें, ये 100% वर्क करेगा। ये Redmi Note 8 Pro के लिए बना रहा हूँ एंड गाइस ये Redmi 8 Pro के लिए भी है, सारे फ़ोन के लिए है गाइस Redmi के। सो गाइस ईज़िली ये सॉल्यूशन वर्क करेगा, आप ट्राई करके देखो। मैं तो यहाँ सर्विस सेंटर में रेगुलर फ़ोन इसी तरीके के फ़ोन्स रिपेयर करता हूँ। सो गाइस वीडियो अच्छी लगती है